ये क्या है? प्रैंक हो गया। हाँ यार तू गेम खेल रहा हूँ मैं यार। यार प्रैंक कर रहा हूँ यार, ये क्या है मैंने? बताएगा तो सही इंसान क्या कर रहा है। मैं गेम खेल रहा हूँ यार। यार मैं प्रैंक कर रहा था यार, नाराज नहीं होता यार। सारा दिन बस ऐसा ही काम करता रहता है यार। यार क्यों नाराज हो रहे यार?